दो तोते एक छोटी नदी के किनारे रहते थे। एक दिन नदी सूखने लगी और उनके पास पीने के लिए कुछ नहीं बचा। उन्होंने बारिश का पानी इकट्ठा करने के लिए एक छोटा सा गड्ढा खोदने का फैसला किया। हर दिन वे मिलकर काम करते थे और छोटे छोटे पत्थर और पत्ते इकट्ठा करते थे। आखिरकार बारिश आ गई और उनका गड्ढा साफ पानी से भर गया। तोते खुशी से नाचने लगे और पानी पीने लगे। लेकिन जल्द ही एक जंगली भैंसा आया और उनके गड्ढे को नष्ट कर दिया। तोते दुखी होकर रोने लगे। उनकी मेहनत पानी में बह गई। उनकी मेहनत के लिए किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।